मैं क्या उत्थों तो वंज के ये ना आखे ना पाकिस्तान के भाई इत्थे जंपर नहीं लेंदे इत्थों तो जेड़ा पुर्जा खराब सी ते दस्ती बना देंदे वो तार को नहीं नजर आंदी पेंदे सर जी वेखण वाला ये भी कहेगा कि तलू पॉइंट ब्रेक ने ताई जंपर ला रहे नहीं सबर कर रहा तार क्यों नहीं नजर आती पे क्लियर करेंगे तो तार नजर आएगी जूम कर क्लियर कर ठीक है